ਐਵੇਂ ਤਿਆਰ ਪਰ ਤਿਆਰ ਲੰਗਰ ਪਾ ਲਓ ਅਧਿਆਪਕ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਹਿੱਲਾ ਸ਼ੇਰੀ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਸਵਾਲ ਉਹ ਫਿਰ ਅਧਿਆਪਕ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਮਾਣ ਆ ਅੱਜ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਬੋਲੇ ਆ ਤੇ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਹੁਣੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲੈਕਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸਟ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਲੈ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਔਰ ਇਹ ਗੱਲ ਦਾ ਮਾਣ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਮੰਥਨ ਜਿਹਾ ਕਰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਅਕਲ ਕਿੱਥੋਂ ਆਈ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲਗਭਗ ਆਪਣੇ ਉਹ ਸਟੂਡੈਂਟ ਯਾਦ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਫਲਾਣੇ ਨੇ ਆਹ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਆਹ ਪੜ੍ਹਨਾ ਪਿਆ ਫਲਾਣੇ ਨੇ ਆਹ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤਾਂ ਆਹ ਪੜ੍ਹਨਾ ਪਿਆ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਇਹ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਗਰੋਥ ਹੋਈ ਉਹ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਬਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਹੁਣੀ ਜਦੋਂ ETT ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗੇ ਸੀ ਅਗਸਤ 90 ਚ ਮੈਂ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤੀ ਟਾਈਮ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਸਮੈਸਟਰ ਦੇ ਪੜਿਆ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਇੰਚਾਰਜ ਬਣ ਗਿਆ ਔਰ ਬਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਹੁਣੀ ਸੀ ਕਲਾਸ ਰਿਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਟਿਵ ਲਾਗੇ ਬੜਾ ਨਿੱਪੇ ਤੋਂ ਹੀ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬੈਚ ਸੀ ਨਾ ਉਹ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ETT ਖੁੱਲੀ ਸੀ ਉਹ 'ਚ ਕੋਈ MA ਸੀ ਕੋਈ BSc BEd ਸੀ ਕੋਈ BA BEd ਸੀ ਮਤਲਬ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਟੌਪ ਦੇ ਸੀ ਤਾਂ ਉਸ ਪੱਧਰ ਦੀ ਸਟੱਡੀ ਮੈਨੂੰ ਕਰਕੇ ਆਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਸੀ ਜੇ ਇੱਕ ਵੀ ਬੱਚਾ ਤੁਹਾਡੀ ਕਲਾਸ 'ਚ MA ਪੜ੍ਹਦਾ MA ਕੀਤੀ ਹੋਵੇ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ETT ਕਰਾਉਣੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ MA ਦੇ ਪੱਧਰ ਦੀ ਸਟੱਡੀ ਕਰਕੇ ਆਉਣਾ ਪਏਗਾ ਬਸ ਇਹੀ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਗਰੁੱਪ ਦਾ ਕਾਰਨ ਸੀ ਅੱਜ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ ਕਿ ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਸੀ MA ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਥੋੜ੍ਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੋਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਪਏਗਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬੰਦਾ ਨਾਸ਼ਕ ਤਿਆਰ ਸੀ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਜੀ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਤੈਨੂੰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਕਦੀ ਕਦੀ ਚੱਲਦੇ ਹੀ ਮਤਲਬ ਜਦੋਂ ਘਰ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਾਇੰਸ ਦੇ ਪੱਖ ਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਹਦਾ ਮੈਂ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਮੈਂ ਪੂਰਾ 2 ਘੰਟੇ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਲੈਕਚਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਰਿਲੀਜਨ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਸਾਇੰਸ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਆ ਔਰ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਪੂਰਕ ਆ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਮੁੰਡਾ ਤਾਂ ਯਾਦ ਰਹੇਗਾ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਸੀ ਇੱਕ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋ ਗਿਆ ਰਿਟਾਇਰ 'ਚ ਮੈਂ ਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀਗਾ ਮੇਰੀ ਮੰਮੀ ਕਹਿੰਦੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਗੁਰਬਾਣੀ ਚ ਲਿਖੀ ਆ ਉਹ ਸਭ ਸੱਚ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹਾਂ ਇਹ ਸੱਚ ਤਾਂ ਹੈ ਪਰ ਕਹਿੰਦੀ ਬ੍ਰਹਮਾ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਮਹੇਸ਼ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਪਰ ਉਹ ਗੁਰਬਾਣੀ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਤਾਂ ਸੱਚ ਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬੇਟੇ ਹੁਣ ਇਹ ਗੱਲ ਆ ਕਿ ਇਹ ਸਵਾਲ ਮੈਨੂੰ ਬਰਾਂਡੇ ਜਾਣ ਕੇ ਪੁੱਛਿਆ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਮੈਂ 2 ਘੰਟੇ ਤੈਨੂੰ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਪਰ ਹੁਣ ਬਰਾਂਡੇ 'ਚ ਇਹਦੇ ਨੂੰ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕਿਤੇ ਪਰ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖ ਤੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਵਿਤਾ ਅਸਲ 'ਚ ਪੜ੍ਹਾਈ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਤੈਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਵਾਲਾ ਅਧਿਆਪਕ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਕਵਿਤਾ ਤੈਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਣੀ ਸੀ ਉਹਨੇ ਤੈਨੂੰ ਕਵਿਤਾ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਾਈ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸਿੰਬੋਲਿਕ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਵਿਤਾ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਸਾਰਾ ਫਿਜ਼ੀਕਲਾਈਜ਼ ਕਰਦਾ ਜਿਹਦੀ ਕਿ ਅੱਜ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਰਾਈਟ ਅੱਜ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਅਧਿਆਪਕ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸਾਥੀਓ ਧਰਮ ਦਾ ਮਤਲਬ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਆਫ ਸੋਸਾਇਟੀ ਹੈ ਜੇਕਰ ਕੋਈ ਰਿਲੀਜਨ ਸੋਸਾਇਟੀ ਦੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਉਹ ਰਿਲੀਜਨ ਦਾ ਕੋਈ ਮੀਨਿੰਗ ਨਹੀਂ ਬੜੀ ਕਲੀਅਰ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਚਲੋ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜੇਕਰ ਸੁਰਜੀਤ ਇੱਥੇ ਚਲਾ ਗਿਆ
वैसे सुजीत मल्होत्रा ये भी गल याद आ रही थी, है मैं राम हलवाई, याद है मैं क्या राम हलवाई इधर बैठा सी। अच्छा, तो कहने का मतलब साथियों ये है कि साडा समाज इस वेले जिस रिलीजन नूं मन गया, चाहे वह मुसलमान है सिख है हिंदू है, दैट्स नॉट ए प्रॉब्लम। दो गल मैं मतलब स्टडी कीतिया, एक है टैक्सट रिलीजन की टैक्सट, एक है रिलीजन संबंधित रिचुअल्स रवायत। असी सारे रवायतों में पे गए हाँ, रिलीजन की टैक्सट असी पढ़ते ही नहीं, ना असं ग्रंथा पढ़ते हैं, ना असं वेद पढ़ते हैं, ना असं पुराण पढ़ते हैं, ना बाइबल पढ़ते, असं उसके नाल संबंधित टैक्सट नहीं पढ़ते। जे टैक्सट नहीं पढ़ते तो समझ नहीं, तो असी सारे रिलीजन का मीने एक दुकान वाला रिलीजन ऑल द गुरुद्वारा मंदिर मस्जिद एंड एवरीथिंग आर शॉप्स ऑफ रिलीजन। खैर जी जो मसाला कहो तो माफ कर, चलो हम आइए बलवीर सिंह वाले। इस तरह सी कि आप नब्बे तो बलवीर होना मेरा करता बड़ा वाइस सारा सिलसिला चलते चलते निकल गया सेशन। फिर इन्हों का विह हो सद मैं गया, फिर मैं पूछा कि कुड़ी कितों आ की इन्होंने दसाया कि वो एक काला सिंह खानेदार साहब की कुड़ी है। तो मैं सोचा भी जिमीदार ना मुंडा कुड़ी खानेदार की गल बनू कि फर्क है ना, उन्होंने सिलेबस भी फर्क है, इनवायरमेंट भी फर्क है, सारे कहते फर्क है। पर खैर फिर जब कुछ मेरे को मीटरी कर आई तो इन्हें सिद्ध कर दिता कि वाकई मैं एक चंगे खानदान बिलोंग कर दिया। और कोई शक नहीं मैं हूँ जो बलदीश की ज्यादा तारीफ कर तो चंगा नहीं लगेगा क्योंकि अब दिन बलबीर का है, वैसे शी इज मच मोर इंटेलीजेंट, दैन नहीं कहूंगा कुछ मतलब देखो इन्हें पुराना स्कूल संभाल है आप बिल बना के क्लर्क नहीं सी रखते, आप बिल बना के तनखा आप कढ़ा के देते है ना, पढ़ाना भी क्लर्की का नहीं है सारे मार डंगर सूरत संभालना सौखा नहीं ना, स्कूल का मार डंगर ही होता ना लाइक ता एंड ऑफ मतलब है कि जरा कुछ ग्रोथ है करता करो तो ग्रोथ की शौक। बाकी तुम बलबीर सिंह तरीफ बहुत कर रही हूँ मैं नहीं कर, हाँ एक तरीफ मैं लग्या कर मेरे तक ही सीमा है। बलबीर होना का विह हो गया सी, एक कुड़ी मैं मिलना आई वो भी इन्हों की क्लास कर रही थी, दस दिन हाँ सुखविंदर कहता नहीं दिसना नहीं नहीं मैं दस दिन पर सवाल ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪ ਕੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਹੋਰ ਕੌਣ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਕਿ ਡੀਸੀ ਨੇ ਨੂੰ ਮਾਰਨਾ ਕਿ ਜਾਪਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਕਿਦਾਂ ਦੇ ਵਿਆਹ ਵੀ ਕਰਾਇਆ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸਾਰਾ ਜੇ ਹੁੰਦਾ ਬੜਾ ਠੰਡਾ ਜਿਹਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਕਹਿੰਦੀ ਜਿਹੜਾ ਕਰਾਉਣਾ ਸੀ ਉਹ ਤਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਪੰਚੀ ਜਾ ਗਿਆ ਇਹਦੇ ਕਰਾਉਣਾ ਸੀ कंपैरिजन जे करा तू बैठ गए पर बलबीर लगी निकलिया
मतलब कहना यह है कि भाई एक इंसान जिन सारे प्यार करते हैं, ठीक है ना, तो मेरा ख्याल है वो इंसान बढ़िया है, राइट। बाकी मेरा ख्याल है गुरदेव गुणा ने और सारिया ने सारा कुछ दस दिता है, मेरे को दस कुछ ज्यादा नहीं है। बाकी इस तरह होती है कि मैं एक दिन सुन रहा से मनोज सिंह गिल, मनोज सिंह गिल प्रसंग सारे जगह वो कहता बैन आई वाज सेक्रेटरी ओम प्रकाश सिंह बादल, तो वो अपनी गल दस रहा कहता एक बार मैं तो बादल पौड़ियां उतर रहे थे, जो पौड़ियां उतर गए तो कहना मैं गया सीएम साहब ते पौड़ियां चढ़ते भी रोज या उतरते भी रोज या एक दिन अभी सारिया पौड़ियां सची मुची उतर जाना, मतलब रिटायर हो जाना असि इस पौधे को लग जाए, जिदन अभी सारिया पौड़ियां उतर जाइए तो सानू सामने खड़ा पीएम कहे यार बंदे बहुत चंगे, चलो रिटायर हो गया ठीक है। मेरा ख्याल है कि अज बलवीर जिहड़ियां पौड़ियां उतरिया ते असि सारे जने कह रहे हैं साथियों जिन्ने भी असि पौड़ियां उतरते हैं वह सोच के चलिए एक कुर्सी में सलाम होती होती है, सलाम के बाद पता जा रहा नहीं तो अदरवाइज सब एक कुर्सी में सलाम सही जी पर मैं कभी यह दिक्कत नहीं है। मैं सैर कर जाना सवेरे 4:30 बजे कि मैं सत श्रीकाल बुलाने वाले ना टक्कर हूँ, जे टक्कर भी जाए तो मैं बुला नहीं, मैं पग सिर तो लाई हो गई तो मैं पछाण दे तो मैं बुला नहीं, मैं दसते नहीं लगा तो लौड़ की है। हाँ जी कि जी की कर रहे हैं तेरे सामने स्टेडियम से आए हैं तो दौड़ भज नहीं आए हैं, तो कह का मतलब यह है कि जेकर तुम सलाम रख दिया फिर तो फिर तुम वाकई एक कामयाब इंसान हो। तो बाकी असं अपने देखो बड़ा सोहना बाबा फीर आप अपने गेट के पिछले भी लगे फरीदा केतु अगर लतीफ काले लिख रंग अब नेड़े गए मानिए सिर नहीं मान। साथियों गुरबाणी का एक एक शब्द जीवन जाच है, राइट। कल भी कितने जी तुम गल की ये हो गया वो हो गया किसी बंद ने गल की, मैं भी कोई गल कही मैं कहा भरावा जो बीजे सो लूने करमा संगता आपे पंगे पाए हैं तो भोगने पैनी है, ठीक है। तो बाकी साथियों जेकर आप किसी की प्रेज करते हैं या किसी मगर लगते हैं तो वो सोच समझ के लगना चाहिए, ऐ नहीं लगना चाहिए। और अब सारी त्रासदी ये है, पंजाब की त्रासदी ये है कि उन्होंने अपना कोई एक्टिव रोल मॉडल सामने नजर नहीं आ सही। और अध्यापक होने के नाते तुम घटो घट बच्चों की गल की तैयारी कराओ, असी अपना एक्टिव रोल मॉडल लगी और चंगा हो गए थोड़ा जहा क्लीयर करते ज्यादा तो देखो रोल मॉडल की है। रोल मॉडल जदों असी किसी देख के कहने मैं भी ये वर्गा बना, गुरु नानक साडा मॉडल है, पर एक्टिव रोल मॉडल नहीं है क्योंकि साढ़े सामने जिंदा भी नहीं है। साडे सामने एक्टिव रोल मॉडल कौन है? अध्यापक। बच्चे ये कहें मैं इन्हें वर्गा अध्यापक बना बस फिर तारी बन जाए। और जो तुम बच्चे कहने बेटे सवाल करो तो फिर तुम भी सीखते हो बच्चा भी सीखता और सोचने की जरूरत। मेरा ख्याल बाकी कल करेंगे।